Good morning, everyone. See, the pollution level is going very high in Delhi. Due to this, people burn the crackers. बहुत मना किया था सबने क्रैकर्स नहीं बर्न करने. Still, people are not listening. So, pollution इतना बढ़ गया and that's effect on our organs. हमारे बॉडी के और जो organs होती हैं, किडनी, our lungs, और बहुत सारे लोगों को ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो रही है. सो वियर द मास्क. जितना हो सके बाहर नहीं जाएंगे. स्टे एट होम. Good morning. Again I'm here with English class. And what we will do? First of all, we will revise this words. Set. Fast revise करेंगे जल्दी से. Dog a dog, dog a dog, frog a frog, hog a hog, jog a jog, dot a dot, heart a heart, pot a pot, lot a lot, cot a cot, job a job, rub a rub, mob a mob, sob a sob, pop a pop, cop a cop, hop a hop, mop a mop. You know why we revise all this? क्योंकि बार बार रिवाइज करने से हमारे माइंड में एक क्लिक हो जाती है पिक्चर और फिर वो वी डोंट फॉरगेट दैट. ओके, नाउ आई विल इंट्रोड्यूस अ न्यू साउंड. विच साउंड? नाउ लुक हियर. दिस इज ऑड ऑड साउंड. ओके, ये कौन है? गणपति. And Ganpati is called God. First of all, I will write odd. Odd के आगे what I will put? I will put here G. G or the God. और ये जो मटर के छोटे छोटे दाने हैं, इसको क्या कहते हैं? ये मटर की बीज फलियां होती हैं, इसको हम बोलते हैं. और के आगे I will put P. पॉड. पॉड. और ये क्या है? दैट इज जो जिसमें हम कर्टन डालते हैं, मामा कर्टन डालती हैं, दैट इज कॉल्ड रॉड. आई विल शो यू. अभी मैं आपको ओरिजिनल रॉड भी दिखाऊंगी. दिस इज कॉल्ड रॉड. आई विल राइट हियर रॉड एंड आई विल पुट र हियर. दिस इज र और द रॉड. और दिस इज cod. It's a type of fish who live in the बहुत जो डीप वाटर होता है, सी होता है, उसके अंदर ये रहती हैं. ओके, ऑड ऑड क ऑड कॉड. एंड दिस व्हाट द मैन इज डूइंग. ऐसे ऐसे अब करते हैं नो. यस मैम, आई विल डू. Papa, I will do. I will not go there. Not. Not means ऐसे ऐसे सिर को हिलाना. It's called not. और के आगे I will put no. Very simple. Not. The not. Again one more time revise. G or the God. P or the pod. R or the rod. K or the cord. N or the knot. Now I will show you the rod. क्या होती है rod? I will show you. वो देखिए, कर्टन किसके अंदर है? वो रॉड है. दैट इज कॉल्ड रॉड. ओके, नाउ रीड इट, रिवाइज इट. डोंट फॉरगेट द रिवाइज. एक ही साउंड. अगेन आई विल कम with new work. Till then, bye.